नमस्कार दोस्तों, मैंने एक वीडियो लाया आप लोगों को दिखाने के लिए। जो टेबल फैन होता है ना, टेबल फैन, उसकी बाइंडिंग कर रहे हैं हम। बाइंडिंग तो लगभग हो गया, लेकिन हम लोग कनेक्शन कर रहे हैं। तो कनेक्शन दिखा रहे हैं आप लोगों को। तो वीडियो थोड़ा लंबा होगा, तो वीडियो को आप लोग देखते रहना। और इस वीडियो को आप लोग देखोगे ना एक बार, तो कनेक्शन करना सीख जाओगे। ठीक है। तो हम लोग इसका लीड, पास लीड निकालने वाले हैं। अब जो 3 होगा आपका, जो स्विच होता है, स्विच में जाएगा 3, और 2 एक में जाएगा कैपेसिटर, और एक में जाएगा नेगेटिव। तो आप लोग मेरे वीडियो कैसे लगता है आप लोगों को, तो कमेंट में बताना ना भूलिएगा। आप लोग बताइए, तब जाके मुझे वीडियो बनाना और अच्छा लगेगा। अगर वीडियो में कोई मिस्टेक हुआ, आप लोग कमेंट में बता देना, हम ठीक करने की कोशिश करेंगे। और आप लोग किस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं, वो मुझे बता देना। मैं वैसे वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी। ठीक है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक, सब्सक्राइबर और कमेंट कर देना। ठीक है। धन्यवाद। जय हिंद।